कभी कभी इंसान ऐसे घर में रहने लगता है जहां सब कुछ बिल्कुल सामान्य लगता है, लेकिन जैसे ही रात होती है उस घर का माहौल बदल जाता है। आज की कहानी एक ऐसे घर की है जहां हर रात किसी के कदमों की आवाज आती थी, जबकि उस घर में सिर्फ दो ही लोग रहते थे। दिल्ली के पास एक छोटे शहर में रईस और उसकी बीवी सना रहते थे। रईस ने कई साल मेहनत करके एक बड़ा सा घर खरीदा था। घर थोड़ा पुराना था, लेकिन बहुत सस्ता मिल गया था। लोगों ने रईस से कहा था, ये घर मत खरीदो, लेकिन रईस ने इन बातों पर ध्यान नहीं दिया। पहली रात सब कुछ ठीक रहा, लेकिन दूसरी रात करीब 2 बजे सना की अचानक आंख खुल गई। उसे लगा जैसे ऊपर की मंजिल पर कोई धीरे धीरे चल रहा है। टक टक टक। सना ने सोचा शायद उसे वहम हुआ है और वो फिर सो गई। लेकिन तीसरी रात फिर वही आवाज आई। इस बार आवाज और साफ थी, जैसे कोई धीरे धीरे सीढ़ियों पर चल रहा हो। सना डर गई। सुबह उसने रईस से कहा, मुझे लगता है इस घर में कोई है। रईस हंसकर बोला, पुराना घर है, आवाजें आती रहती हैं। लेकिन धीरे धीरे आवाज हर रात आने लगी। कभी कदमों की आवाज, कभी ऐसा लगता जैसे कोई दरवाजा खोल रहा हो। अब सना को सच में डर लगने लगा था। एक रात वो पानी लेने के लिए उठी। जैसे ही वो सीढ़ियों के पास पहुंची, उसे ऊपर से धीमी रोने की आवाज सुनाई दी। उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। फिर भी हिम्मत करके वो धीरे धीरे सीढ़ियां चढ़ने लगी। ऊपर पहुंचकर उसने चारों तरफ देखा, लेकिन वहां कोई नहीं था। अगले दिन सना ने पड़ोसी से पूछा। पड़ोसी कुछ देर चुप रहा, फिर उसने धीरे से पूछा, क्या तुम्हें रात में कदमों की आवाज सुनाई देती है? सना घबरा गई। पड़ोसी बोला, इस घर में पहले एक बूढ़ी औरत रहती थी। वो हमेशा अकेली रहती थी और एक रात उसी घर में उसकी मौत हो गई। ये सुनकर सना का चेहरा पीला पड़ गया। उस रात रईस और सना दोनों जागते रहे। करीब 2 बजे फिर वही कदमों की आवाज आई। इस बार रईस ने भी साफ सुनी। अब उसे भी थोड़ा डर लगने लगा। रईस ने हिम्मत करके कहा, आज देखते हैं आखिर सच क्या है। वो धीरे धीरे सीढ़ियों से ऊपर गया। ऊपर एक कमरा था जो हमेशा बंद रहता था। जैसे ही उसने दरवाजा खोला, अंदर धूल ही धूल थी। लेकिन कमरे के कोने में एक पुराना कुरान शरीफ रखा था और उसके पास एक पुरानी जान नमाज। रईस कुछ देर चुप खड़ा रहा। फिर उसने कहा, लगता है इस घर में बहुत समय से अल्लाह की याद नहीं हुई। अगले दिन रईस और सना ने उस कमरे को अच्छी तरह साफ किया। उन्होंने वहां नमाज पढ़नी शुरू की और हर रात कुरान की तिलावत करने लगे। पहली रात सब शांत था। दूसरी रात भी कोई आवाज नहीं आई और फिर उस घर में कभी भी कदमों की आवाज वापस नहीं आई। तब रईस को एक बात समझ आई। कभी कभी घर में डरावनी चीजें नहीं होती, बल्कि अल्लाह की याद से खाली घर खुद डरावना बन जाता है। अगर आपको ये कहानी दिलचस्प लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट में ज़रूर लिखें, अल्लाह हमें हमेशा अपनी याद में रखे। और ऐसी दिलचस्प इस्लामिक कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।